ओह वाह, वेरी गुड, वाह। ओह नो नो, इधर क्या हो गया दोस्तों? ये देखो दोस्तों, कितना बढ़िया लग रहा है दोस्तों। ओह, बेबी तो यहाँ पे दब चुका है दोस्तों, कोई बात नहीं, बेबी को हम अभी निकालेंगे। ओह वाह, जेसीबी इधर देखो दोस्तों, इधर तो जेसीबी दोस्तों भक्का, इधर दोस्तों, इधर तो पिछला भक्का है दोस्तों। ओह वाह, ये तो नीचे ऊपर हो रहा है दोस्तों। ओह, इधर क्या है दोस्तों? इधर तो एक और जेसीबी दोस्तों। ओह वाह, वेरी गुड दोस्तों, वेरी गुड, वेरी, ओह बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो इसको घुराते हैं दोस्तों। वाह, वेरी गुड, वेरी, ओह किस तरह घुर गया दोस्तों। चलो इसको भी घुरा देते हैं दोस्तों। वो वाह, ओह ये तो क्या, ये तो मोटू पतलू कार है दोस्तों। ओह वाह, इधर तो मोटू पतलू कार है दोस्तों। ओह वाह, वेरी गुड दोस्तों, इधर तो मोटू पतलू कार है। ओह, इधर तो राजा है दोस्तों। वाह, वेरी गुड, वेरी गुड, इधर तो राजा है दोस्तों। वाह, बहुत बढ़िया दोस्तों। चलो हम यहाँ पे जेसीबी को सबसे पहले निकालते हैं दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे कुछ खुदाई करके दोस्तों देखते हैं। ओह वाह, वेरी गुड दोस्तों, ये तो रास्ता साफ कर रहा है दोस्तों। वाह, वेरी गुड। चलो इससे हम दोस्तों यहाँ पे बेबी को भी खुदाई करके निकालेंगे दोस्तों। यहाँ पे चलो इस तरह रख देते हैं दोस्तों। ओह, इधर तो पेड़ पौधे दोस्तों। वाह, वेरी गुड दोस्तों, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ओह वाह, फिर उसको डाउन करते तो दोस्तों, डाउन डाउन। ओह वाह, चलो यहाँ पे निकालते दोस्तों, यहाँ खुदाई कर रहे। ओह, ये तो बेबी गिर चुका है दोस्तों। चलो यहाँ पे बेबी निकल चुका है दोस्तों। वाह, ओह इधर क्या है दोस्तों? ये तो इसका मुंडी टूट चुका है दोस्तों। वाह, वेरी गुड दोस्तों, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वाह, वेरी गुड, वेरी गुड। इधर तो मोटू पतलू कार है दोस्तों। चलो इसको सबसे पहले इधर लेके आते हैं दोस्तों, और यहाँ पे हम रख देते हैं कुछ इस प्रकार दोस्तों। वाह, वेरी गुड। यहाँ पे राजा है सामने बैठा हुआ दोस्तों। ओह, राजा को इसमें रखते हैं दोस्तों, यहाँ पे रख राजा को रखते हैं दोस्तों। वाह, ओह वाह, वेरी गुड दोस्तों, कितना अच्छा लग रहा है दोस्तों। वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मोटू पतलू कार को थोड़ा चला के देखते दोस्तों। वाह, वेरी गुड दोस्तों, चला के देखते। ड्र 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 ड्र। बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ओ इधर तो जेसीबी दोस्तों। चलो यहाँ पे बेबी को हम यहाँ पे रख देते दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों। वाह, बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों। वाह, वेरी गुड दोस्तों। दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दो बच्चों।